शहर की छत पर उतरा एक बड़ा कबूतर। तभी वहां पहुंची एक चालाक बड़ी बिल्ली। बिल्ली ने छलांग लगाई, मगर कबूतर उड़ने के बजाय उसकी पीठ पर बैठ गया। बिल्ली हैरान। कबूतर बोला, आज से तू मेरी टैक्सी है। बिल्ली दौड़ती रही, कबूतर राजा की तरह शान से बैठा रहा। गली में बच्चे हंस पड़े। आखिर दोनों एक ही प्लेट से खाना खाने लगे और सबको सीख मिली कि कभी दुश्मनी भी दोस्ती में बदल सकती है।